हेलो एवरीवन, वेलकम टू द 100 डेज ऑफ फर्स्ट जॉब डे 79। आज था हमारे यहाँ इलेक्शन और इलेक्शन की वजह से मुझे आज वर्क फ्रॉम होम मिला था। लेकिन वर्क तो कुछ ज़्यादा था नहीं, लेकिन घर वाला साफ सफाई वाला वर्क था आज। तो क्या शाम में मैं निकल पड़ता हूँ खेलने के लिए, क्योंकि वर्क फ्रॉम होम था यार, फ़ायदा तो उठा लेता हूँ। और मम्मी पापा भाई पहली बार फ्लाइट से आने वाले थे। कुछ ज़्यादा एक्साइटेड था मैं भी उनके रिएक्शंस देखने के लिए कि उनका पहले वाला फ्लाइट कैसी होती है। और ये हमारे आ चुके हैं हमारे होमीज, मम्मी और भैया, पीछे से पापा भी आते हैं। इसी के साथ आज का दिन भी खत्म हो जाता है। मिलते हैं कल के मिनी ब्लॉग में। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाय बाय।